और बेरोजगारी बात करना चाहता है कोई नहीं करना चाहता यहाँ पे आज तक बता रहे हैं पंद्रह सालों में अभी तक एक फैक्ट्री मतलब बिहार के अंदर नहीं लगा है एक फैक्ट्री बिहार के अंदर नहीं लगा हुआ है मोदी जी बोलते हैं कि छप्पन हजार करोड़ रुपए के गुजरात में हम कंपनियां बैठाएंगे गुजरात से बोलते हैं कि ट्रेन हम जो है कि चार चार पांच पांच ट्रेन हम देंगे बिहार से वहां जाने के लिए क्या बिहार की मतलब ये जितने भी मजदूर हैं सिर्फ बाहर में जाके काम करने के लिए बने हुए हैं हाँ बिल्कुल क्या क्यों नहीं चलाएंगे मौका तो मिलना चाहिए ना एक बार देखिए मौका देखिए तेजस्वी सरकार अगर बनती है तो इस बार जितना जो भी वादा किया वो सारे के सारे वादे पूरे होंगे किसानों के लिए जो भी बताया गया वो भी सब पूरा होगा दो करोड़ बोला गया है कि नौकरी देने के लिए वो भी नौकरी दिया जाएगा बोला गया है कि बीस बीस महीने के अंदर में तो बोले है कि सारी की सारी सुविधा कर, करके देंगे जब वो सत्रह महीना में कर सकते हैं तो बीस महीना में आप एक बार उनको देख, देख, देख तो देखिए पांच साल में जब उनकी सरकार बनेगी तो अच्छा सा डेवलपमेंट दे होगा उन्होंने बताया है कि हम कंपनियां भी खोलेंगे यहां पे और प्लान की जो बात है प्लायन बोले हैं कि वो बीस महीना हमको सरकार दे हम बीस महीना के बाद जो है कि हम प्लान यहाँ से मतलब पूर्ण खत्म कर देंगे तो बिजली आपको बता रहे हैं कि बिजली जिस तरह से आई थी बिजली के बारे में बुलाया था, था अभी क्या है कि चुनाव इलेक्शन नजदीक आ गया था तो बिजली फ्री कर दिए है एक सौ पच्चीस यूनिट बिजली फ्री कर दिए सिर्फ क्या है तो जनता का भी सिर्फ वोट लेने के लिए अभी सबके खाते में दस दस हजार रुपए दिए सिर्फ जनता का वोट लेने के लिए किया गया है इसके बाद पांच साल तक इतना देर सोया रहता है लोग पांच साल तक उसके बाद जब चुनाव नजदीक आता है तो ये दूसरा कुछ दे दिए कुछ उधर दे दिए कहीं पे दारू बंद नहीं है दारू आपको आप जब चाहिएगा तब आपको होम डिलीवरी आपको मिल जाएगा

अभिषेक कुमार तिवारी कथा समर्थन क्या सिचुएशन है क्या बोलने चाहेंगे आप इस बारे में बिहार का जनता के लिए क्या देखिए बिहार को जनता को मैं इस बार बोलूंगा कि महागठबंधन जो इस बार बनी है महागठबंधन के सभी साथियों को जो भी उम्मीदवार जहां जहां प्रत्याशी उतरे हुए हैं सबको वोट करे अधिक से अधिक मात्रा में और इस बार जो है गठबंधन की सरकार बनाए महागठबंधन और तेजस्वी भैया सरकार में आए क्योंकि उन्होंने जो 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 वादे वादे किए हैं वो सारे के सारे के हैं पूरा होंगे और जब महीने की सरकार में उनकी जब उन्होंने इतना सारे काम किए फिर उनकी सरकार गिर गई तो जब सत्रह महीना में काम किया तो एक बार उनको फिर से मौका मिलना चाहिए क्योंकि दस साल पंद्रह साल से एक ही आदमी दस साल पंद्रह साल से एक ही आदमी ये काम कर रहा है लेकिन अभी तक कुछ भी मतलब सुधरा नहीं है डेवलपमेंट नहीं हुआ है बात करते हैं आपको बता रहे हैं शिक्षा भी बात कर रहे हैं शिक्षा भी कोई बात करना चाहता है बेरोजगारी पे बात करना चाहता है कोई नहीं करना चाहता यहाँ पे आज तक बता रहे हैं पंद्रह सालों में अभी तक एक फैक्ट्री मतलब बिहार के अंदर नहीं लगा है एक फैक्ट्री बिहार के अंदर नहीं लगा हुआ है मोदी जी बोलते हैं कि छप्पन हजार करोड़ रुपए के गुजरात में हम कंपनियां बैठाएंगे गुजरात से बोलते हैं कि ट्रेन हम जो है कि चार चार पांच पांच ट्रेन हम देंगे बिहार से वहां जाने के लिए क्या बिहार की मतलब ये जितने भी मजदूर हैं सिर्फ बाहर में जाके काम करने के लिए बने हुए हैं आप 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 लोग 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 बोल बिहार का जो सरकार है दिल्ली वाला सरकार नहीं चलाएंगे बिहार का आदमी लोग बिहार ही चलाएंगे हाँ बिल्कुल क्या क्यों नहीं चलाएंगे मौका तो मिलना चाहिए ना एक बार देखिए मौका देखिए तेजस्वी सरकार अगर बनती है तो इस बार जितना जो भी वादा किया है वो सारे के सारे वादे पूरे होंगे किसानों के लिए जो भी बताया गया वो भी सब पूरा होगा दो करोड़ बोला गया है कि नौकरी देने के लिए वो भी नौकरी दिया जाएगा बोला गया है कि 20 20 महीने के अंदर में वो तो बोले है कि सारी की सारी सुविधा कर, करके देंगे जब वो 17 महीना में कर सकते हैं तो 20 महीने में आप एक बार उनको देख देख, देख तो देखिए तो पांच साल में जब उनकी सरकार बनेगी तो अच्छा सा डेवलपमेंट होगा उन्होंने बताया है कि हम कंपनियां भी खोलेंगे यहाँ पे और प्लायन की जो बात है प्लायन बोले हैं कि वो बीस महीना हमको सरकार दे हम बीस महीने के बाद जो है की हम प्लायन यहाँ से मतलब पूर्ण खत्म कर देंगे हम विकास कुछ हुआ है यहीं पे डेवलपमेंट का कुछ काम यहाँ हुआ है आ, शिक्षा के बारे में आ, अभी आ, बिजली का बारे में अभी अस्पताल का स्वास्थ्य का। आपको बता रहे हैं कि बिजली जिस तरह से आई थी बिजली के बारे में बोला था, था अभी क्या है कि चुनाव इलेक्शन नजदीक आ गया था तो बिजली फ्री कर दिए है एक सौ पच्चीस यूनिट बिजली फ्री कर दिए सिर्फ क्या है तो जनता का भी सिर्फ वोट लेने के लिए अभी सबके खाते में दस दस हजार रुपए दिए सिर्फ जनता का वोट लेने के लिए किया गया है इसके बाद पांच साल तक इतना देर सोया रहता है लोग पांच साल तक उसके बाद जब चुनाव नजदीक आता है तो ये दूसरा कुछ दे दिए कुछ उधर दे दिए अभी एक तो दारू का बंद किया है अभी सो, आदमी लोग बोल रहे हैं दारू बंद किया है मगर ब्लैक चल रहा है बहुत सारे जगह कहीं पे दारू बंद नहीं है दारू आपको आप जब चाहिएगा तब आपको होम डिलीवरी आपको मिल जाएगा मतलब लग... कहीं खुला नहीं चल रहा नहीं सब अंदर अंदर चल रहा है सबको यहाँ से लेके नीचे से लेकर ऊपर तक सबको कमीशन जाता है इसलिए दारू बंद नहीं है आप कहने के लिए कागज में कहने के लिए है कि सिर्फ दारू बंद है लेकिन बिहार में दारू बंद नहीं है आपके ये जितने भी मतलब नीचे से लेकर ऊपर तक प्रशासन से लेकर सब कुछ है सब सबको घुस खाता है सबके पास सैलरी जाती है सबके पास पैसा जाता है इसलिए जो है कि वहां पे न... मतलब कुछ नहीं सुनवाई नहीं होता है बस आपको पार्टी का नाम देखिए हमारी पार्टी का नाम है भारतीय आम जनता विकास पार्टी और बिहार के दो सीटों पर महागठबंधन को सपोर्ट किए हैं हमारे माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष अनिल कुमार तिवारी जी का कहना है कि पूरे सीटों पे भारतीय जनता विकास पार्टी का पूरा फुल समर्थन है इस बार तेजस्वी सरकार बनेगी और अच्छा काम विकास होगा अच्छा विकास होगा আমরা অভিষেক কুমার তিওয়ারির সঙ্গে কথা বলছিলাম তারা কিন্তু পরিষ্কারভাবে জানালেন যে তেজশ্রী যাদব এবারে মুখ্যমন্ত্রী হবে কারণ গঠবন্ধন যে এককভাবে তারা লড়াই করছে এবং বিভিন্ন জায়গায় গঠবন্ধনের যে তারা শরিক দলের প্রার্থীগুলো দিয়েছেন এই এই জায়গায় দাঁড়িয়ে মানুষ কিন্তু আশা প্রত্যাশা রয়েছে আর জেডির ওপরে মানুষ কিন্তু একেবারে মুখিয়ে আছে শুধুমাত্র ভোটের অপেক্ষায় ভোট হলেই কিন্তু নীতিশের সরকারের টলমল আস দলং নড়িয়ে দেবে এই বা এই বিহারের মানুষ তারা কিন্তু একটাই কথা বলছেন যে ভোট সুষ্ঠুভাবে যদি নির্বাচন প্রক্রিয়াটা হয় ভোটটা শুধুভাবে শান্তিপূর্ণভাবে যদি অবাধে ভোট হয় এবং ভোট যদি চুরি না করে বা আরেকটা জিনিস তারা পরিষ্কারভাবে জানাচ্ছেন যে ভোট প্রক্রিয়া অর্থাৎ মেশিনারিতে চুরির একটা ব্যাপার বারবার থেকে যাচ্ছে বারবার প্রশ্ন চিহ্ন উঠে আসছে সেই চুরিটা যদি না হয় তাহলে এবারে কিন্তু বিহারের সরকার নতুন ভাবে মুখ তুল মুখ হতে চলেছে যাদব একটা মুখ বলা যেতে পারে যাদব আর সেই তেজস্বী যাদবের নিয়ে এককভাবে এই এই সংখ্যার মানুষরা তারা কিন্তু মাতি উঠেছে শুধুমাত্র চোদ্দই নভেম্বরের জন্য অপেক্ষা ফলস্বরূপ দেখছেন এবং একই সঙ্গে বাংলারও বিহারের নির্বাচনের পরে বাংলা নির্বাচন প্রক্রিয়া শুরু হয়ে যাবে বাংলায় একইভাবে এককভাবে বাংলার মানুষ তাকিয়ে আছে নির্বাচনটা কি হতে পারে বিহারের নির্বাচনের অনেকটাই পড়বে কিন্তু বাংলাতে সেই অর্থে বাংলার তথা বিহারের মানুষ কিন্তু তাকিয়ে রয়েছে আগামী চোদ্দই নভেম্বর কি হতে চলেছে সেটা সময় বলবে কিন্তু এই মুহূর্তে রাজ্য রাজনীতির প্রেক্ষাপট অনেকটাই যেন পরিবর্তনের মুখে সমস্ত আপডেট পেতে অপতপ খবরে চোখ রাখুন with elegance, comfort and timeless design. From classic wooden charm to modern luxury, find everything that makes a house feel like home. Furniture Gallery Premium, where style meets comfort. নতুন রূপে নতুন সাজে এবং আরো বড় পরিসরে চলে এলো দি বেঙ্গল ধাবা হ্যাঁ ঠিক শুনেছেন কাবা কল্যাণী এক্সপ্রেস ওয়ে ধারে অত্যন্ত সুনামের সঙ্গে চলছে দি বেঙ্গল ধাবা এখানে রয়েছে সাত হাজার স্কোয়ার ফিট ব্যাংকোয়েট কনফারেন্স হল ফ্যামিলি লাউন্স বার রুপটপ লাউঞ্জ এছাড়াও এখানে রয়েছে ইন্ডিয়ান চাইনিজ কন্টিনেন্টাল সহ মাল্টি কুইজিন রেস্টুরেন্ট তাদের নতুন সংযোজন চাম্পারান মাটন সাথে সন্ধ্যায় খোলা আকাশের নিচে চা অথবা উপভোগ করুন দারুণ দারুণ ইভিনিং স্ন্যাক্স তাই আর দেরি না করে দেশ বিদেশের নামি দামি সুস্বাদু খাবার খেতে আজই চলে আসুন দা বেঙ্গল ধাবাই কিরে তোদের হলো